अगर खांसी के साथ कै की कैफियत या फिर मतली काफ़ी ज़्यादा महसूस की जा रही हो और अपने फेफड़ों के अंदर काफ़ी ज़्यादा खड़खड़ाहट वगैरह भी महसूस की जा रही हो, तो होम्योपैथिक मेडिसिन आती है एपिकॉक। इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने से इस किस्म की जो प्रॉब्लम्स होती हैं उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा बेहतरी देखने मिलती है। अगर आप इस मेडिसिन को यूज़ करना चाहते हैं तो अपने होम्योपैथिक डॉक्टर के साथ लाज़मन मशवरा कीजिएगा। और होम्योपैथिक मेडिसिन के रिलेटेड डिटेल वीडियोज़ देखने के लिए नीचे जो हमारे चैनल का नेम है इसे लाज़मी विज़िट कर लीजिए।